हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो। मैं हूं नाजू कुमार और आज मैं लेकर आया हूं रेलवे में जो चल रहा है ड्रामा उसके बारे में एक वीडियो। जी हाँ, तो यहाँ पे जो इस वीडियो का मुख्य उद्देश्य है बनाने का, वो यह क्लियर करने का कि आईटीआई वालों के लिए क्या सरकार उसके आगे झुकने के तैयार है क्या, रेलवे में आईटीआई खत्म हो जाएगी क्या। तो देखिए, यह बहुत बड़ा ड्रामा जो है वो रेलवे में चल रही है। सबसे पहले जब वैकेंसी निकाली गई थी तो उसमें आईटीआई वालों के लिए सीटें अनिवार्य कर दी गई थी और नन आईटीआई वालों के लिए बहुत ही कम सीटें थी। तो नन आईटीआई वालों ने बहुत बड़ा चक्का जाम किया, पूरे देश में इसका विरोध हुआ और सरकार इसको देखते हुए आईटीआई वालों की अनिवार्यता को खत्म कर दिया। लेकिन आईटीआई अनिवार्यता खत्म करने के साथ ही देश में अब छात्र दो धड़ों में बंट गए हैं। एक है आईटीआई वाले, एक है नन आईटीआई वाले। तो देखो, हम सबसे पहले आप लोगों को बता देना चाहता हूं कि हम ना आईटीआई वालों के साथ हैं ना नन आईटीआई वालों के साथ हैं। हमारा उद्देश्य है सभी को एक नई तरीके से नए रास्तों को पहचान करवाना। तो सबसे पहले यह बात है कि नन आईटीआई वाले छात्र ने अपनी बातें सरकार से मनवा ली। अब इसके लिए आईटीआई वाले छात्र थोड़े से नाराज हैं। तो हमारे वीडियो को पूरा देखें, हम बताएंगे क्या होने वाला है। देखिए मेरे फ्रेंड, हमारे पास वो कटिंग है जिसमें कि आईटीआई वालों की क्या क्या मांगे हैं वो रखी गई है। लेकिन हम आपको 100% बोल देते हैं कि अब सरकार जो है बिल्कुल भी इस बातों को नहीं मानेगी कि फिर से इसमें कोई संशोधन किया जाए। क्योंकि आप जानते हैं कि 4 साल बाद ये वैकेंसी आई है और ये वैकेंसी बहुत ही, कहें तो 4 साल के मायने में बहुत ही कम है और सबको मौका मिलनी चाहिए। इसके लिए सरकार ने अपना निर्णय पहले ही वापस ले लिया। अब फिर से वो अपना निर्णय वापस लेगी, इसकी उम्मीद बहुत ही कम है। इसलिए हमारी मानो तो अब कोई भी बदलाव सरकार जो है नहीं करेगी। तो रेलवे में जो आईटीआई किए हुए छात्र हैं, जो आईटीआई छात्र वो रेलवे में अपनी सीटें आरक्षित करने की मांग कर रहे हैं। इसके लिए उन्होंने भी गया में और पटना में, जहाँ तक कि हमको जानकारी मिली है, वो जो है रेल चक्का जाम करने वाले हैं। तो हमारे हिसाब से ये सफल भी हो सकता है या असफल भी हो सकता है। लेकिन पहले मैं आपको बता दिया था कि हमारा उद्देश्य इस वीडियो बनाने का किसी भी छात्र का सहयोग करना, चाहे वो आईटीआई वाले हो या नन आईटीआई वाले हो, का नहीं है। तो देखिए क्या क्या मांगे हैं जो आईटीआई वाले छात्र, उसको हम बता देते हैं कि ये आईटीआई वालों का कटिंग है जो हमारे पास आया हुआ है। आईटीआई वालों का धरना प्रदर्शन दिनांक 27/2/2018, स्थान राजेंद्र नगर, टर्मिनल रेल चक्का जाम, इस तरह से लिखा हुआ है। इसमें क्या है कि आईटीआई वालों ने मांग रखी है कि रेलवे में 50% सीटें हमारे लिए आरक्षित किया जाए और आईटीआई वाले जाग जाओ, लड़ने की अब बारी है। तो ये तो फिर से एक और आईटीआई छात्र संघ की ओर से ये किया गया है। लेकिन अब हमें ज़्यादा से ज़्यादा वैकेंसी की तैयारी करनी है, परीक्षा की तैयारी करनी है। हमें इस चक्करों में नहीं रहना है, चाहे वो आईटीआई वाले छात्र हो या नन आईटीआई वाले छात्र हो, क्योंकि आपके पास समय बहुत कम है। अप्रैल मई में एग्ज़ाम होने वाला था, लेकिन वो जो है फिर से फॉर्म भरा रहा है 28 तारीख से नए सिरे से। तो उसमें अब ज़्यादा समय लगेगा, इसलिए मई जून में ये एग्ज़ाम होने वाली है। तो आप इस आंदोलन में हमारे हिसाब से नहीं पढ़ना चाहिए आप लोगों को, चाहे वो आईटीआई वाले छात्र हो या नन आईटीआई वाले छात्र हो। अपने एग्ज़ाम की तैयारी पूरी तरीके से यदि आप करते हैं तो आपके लिए ये आरक्षित सीटें या नन आरक्षित सीटें कोई मायने नहीं रखता है और आप इसे निकाल सकते हैं। तो मेरे दोस्त, हमारा सलाह यही है कि आप एग्ज़ाम की तैयारी करें, किसी भी चक्कर में आप ना पड़ें तो आपके लिए बेहतर होगा। हमारा वीडियो बनाने का उद्देश्य दोनों को सुरक्षित करना है, समझाना है। और यदि हमारा वीडियो बुरा लगे तो कोई बात नहीं है, अच्छा लगे तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और यदि लाइक करते हैं तो हमें अच्छी होगी। वरना आप हमारे वीडियो से खुश नहीं हैं तो कोई बात ही नहीं है। लेकिन आपका लाइक बनेगा तो हम जितने भी सारे जानकारी होगी वो हम आप तक के ज़रूर पहुंचाएंगे। धन्यवाद।